हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में देख सकते हो हमारे पास जो है स्प्लेंडर की BS6 बाइक आई है। इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इसके इंजन में बहुत ही साउंड आ रहा है। तो सबसे पहले मैं इसका इंजन का साउंड बताता हूं और बिना इंजन खोले इसके साउंड को कैसे बंद करते हैं वो बताता हूं। तो जैसे कि आपने देखा दोस्तों, इसके इंजन में बहुत ही बड़ा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों ये जो आवाज़ है ये हमारे वाल का आवाज़ है। और कहीं भाई जो है बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि आवाज़ किस तरह का है और उसको कैसे बंद करना है। तो चलिए मैं आपको सारा प्रोसेस बताता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो, जैसे कि हम बता रहे हैं आपको 17 नंबर के 2 बोल्ट निकालना है, 10 नंबर का 1 बोल्ट निकालना है और उसका टूल बॉक्स भी निकाल लेना है। उसके बाद दोस्तों मैग्नेट साइड में दिखा दूँ तो इस प्लेट को अगर आप उस साइड का 10 नंबर का बोल्ट निकालोगे तो प्लेट भी निकल जाएगा। उसके बाद ये एलेंकी का 6 नंबर का ये भी बोल्ट निकाल लेना है। अब ये 6 नंबर का एलेंकी का बोल्ट क्यों निकालना है, चलिए वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों, हमने जो है इसका टाइमिंग सेट कर रहे हैं। तो टाइमिंग सेट करने के लिए ये काम पे आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आपको T ऐसा एक मार्क दिखेगा, देख सकते हो मैग्नेट के अंदर। आपको जो है टाइमिंग चेन को घुमा के इस T को टॉप पे लाना है। अगर इस T को आप जो है इस साइड में लाओगे, इस ओरिंग में लाओगे, तो दोस्तों आपका जो पिस्टन है वो टॉप पे रहेगा। और इसके वाल का मैं आपको प्ले बता दूं तो दोस्तों देख सकते हो इसका वाल जो है बहुत ही लूज़ दिख रहा है। क्या होता है कि जब हमारे बाइक का वाल लूज़ रहता है तो हमारे वाल के ऊपर बहुत ही स्पीड से जो है ठोकता है। तो इसीलिए कट कट के आवाज़ हमारे इंजन से आने लगती है। और कई भाई लोग जो है डर जाते हैं कि इंजन में कोई बड़ा काम निकला हुआ है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं तो इस तरह का अगर आपके पास आवाज़ आए, टिक टिक का आवाज़ आए, तो वो वाल का आवाज़ होता है। उसमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ वाल सेट करना होता है। और आप कभी बाइक को फुल सर्विस के लिए दे दिए तो आपका जो ये वाल सेट का काम है ये फ्री में हो जाता है, सर्विस में ही हो जाता है। तो अभी ये बहुत ही लूज़ है दोस्तों, इसको हम थोड़ा सा टाइट कर लेते हैं। टाइट करने के लिए दोस्तों आपके पास होना चाहिए सबसे पहले 8-9 का एक रिंग पाना होना चाहिए। सबसे पहले इसका 8-9 का जो रिंग पाने से आप इसके 9 नंबर के नट को लूज़ करना है। उसके बाद इस तरह का एक पुलर होगा दोस्तों, देख सकते हो आपके पास रियल टाइप में भी होगा या तो इस टाइप में भी होगा। तो आपको इसको इसके ऊपर लगा के इसको सही पोजीशन में एडजस्ट करना है। तो दोस्तों अब बात रहती है कि इसका गैप कितना रखें। अगर इसका गैप दोस्तों मैं बता दूं आपको, इनलेट का जो वाल होता है जो कि कार्बोरेटर का जो ऊपर वाला हमारा वाल होता है, इसको जो है 0.07 mm आप रख सकते हो। और नीचे वाला जो है दोस्तों एग्जॉस्ट वाल, उसको आप रख सकते हो 0.06 0.05 mm तक रख सकते हो। अगर आप परफेक्टली इतना गैप इसके अंदर रख देते हो तो आप जो है इस वाल का सेटिंग भी अच्छे से कर सकते हो और आपकी बाइक में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आवाज़ भी बिल्कुल बंद हो जाएगा। और एक बात बता दूं तो दोस्तों आपके पास फिलर गेज होना ज़रूरी है। फिलर गेज से जो है आप परफेक्ट इसको टाइट कर सकते हो। अगर आप हद से ज़्यादा इसको टाइट करते हो तो आपके जो बाइक के वाल होते हैं वो बेंड होने की भी संभावना हो सकती है। तो इसको जो है आप परफेक्टली ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। जो इसकी पोजीशन होती है 0.07 mm, तो उतना ही इसको रखना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो हमने इसको पूरी तरीके से अभी लॉक कर दिया है। तो ऊपर से पुलर और नीचे से हमारा 8-9 का रिंग पना लगा के इसको अच्छे से लॉक कर दिया है। यानी कि ये रनिंग में लूज़ भी नहीं होगा। आपको सेट करने के बाद अच्छे से लॉक कर लेना है। अगर आप लॉक नहीं करोगे तो रनिंग में नट लूज़ होकर आपके इंजन में भी चला जा सकता है और अदर भी पार्ट वो डैमेज कर सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और नीचे का वाल बता दूं तो दोस्तों वो नीचे का वाला सही लग रहा है, नीचे के वाल में कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है। अब इसके सारी चीज़ें हम लगा देंगे दोस्तों। सारी चीज़ें लगा के आपको फिर से हम बाइक को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करके आपको इसका आवाज़ सुनाएंगे। इसके इंजन में फिर से आवाज़ आ रहा है या नहीं ये चेक करें दोस्तों। अगर आवाज़ नहीं आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, अभी हमने इसका एलेंकी का बोल्ट भी लगाया और सारी चीज़ें इसके लगा देते हैं। सारी चीज़ें लगा के आपको बाइक को स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो देख सकते हो हमने एलेंकी को फुल टाइट कर लिया है। अब इसके प्लेट वगैरह सारी चीज़ें लगा देते हैं, लगा के फिर आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो इस प्लेट को भी हम सारी चीज़ें अभी लगा देने वाले हैं और इसके ऊपर 3 बॉन्ड या 5 बॉन्ड लगाना ज़रूरी होता है, ये तो ऑयल लीकेज हो सकता है। अभी देख सकते हो हमने प्लग का कैप भी लगा दिया है इधर से। और इधर से दिखा दूँ तो इसका प्लेट भी हमने यहाँ से लगभग लगा चुके हैं और इसके वाल के 17 नंबर के 2 बोल्ट भी लगा चुके हैं। तो चलिए फटाफट बाइक को स्टार्ट करते हैं और आपको चेक कराते हैं।
तो देख सकते हो दोस्तों, इसके इंजन में से जो है आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। इसका आवाज़ जो है अभी बिल्कुल बंद हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आपकी बाइक में इंजन का आवाज़ आने लगे, वाल का आवाज़ आने लगे, तो आप खुद ही इसको सेट कर सकते हो, लेकिन आपके पास पूरा इसकी साहित्य जरूरी होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।